बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों, क्या ठीक है, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं आपका अपना मती रहमान, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मती बिरा। दोस्तों जतोई में मौजूद हैं और कजन सारों का प्रोग्राम बना है। आज ईद का तीसरा दिन है कि यहाँ पर मौजूद जतोई के पास एक बहुत ही खूबसूरत मस्जिद है जो काफी लोगों ने नहीं देखी हुई। मतलब पाकिस्तान में खूबसूरत मस्जिदों में से एक मस्जिद है, लेकिन काफी लोगों ने नहीं देखी। आज वो एक्सप्लोर करेंगे। कजन सारे रेडी हैं और उनके साथ जाएंगे और आपको मस्जिद दिखाएंगे। कजन सारे ये शोर मचाया हुआ है इन्होंने, घर में शोर मचाया हुआ खड़े हैं, रेडी हो रहे हैं। काफी कजन है जो यहाँ पे मौजूद है और कुछ ऐसे हैं जो